क्या रे नालायक, उठ जा और जादुई चलने वाली फ्रिज लेकर आ। ठीक है दादाजी, जाता हूँ। दादाजी को चाहिए जादुई फ्रिज, पर दोस्तों आप लोग जब तक लाइक सब्सक्राइब नहीं करोगे तब तक मुझे जादुई फ्रिज नहीं मिलेगी। देखा दोस्तों, आपने लाइक सब्सक्राइब किया और फ्रिज मिल गई। अब चलो जादुई फ्रिज दादाजी के पास। दादा और दादी हट जाओ रास्ते से। आदि दादाजी लो जादुई फ्रिज ले आया। अब पियो पानी ठंडा करके।